एक जंगल के कोने में एक छोटा सा कुत्ता और एक बिल्ली अकेला अकेला रहते थे। दोनों अपनी अलग जिंदगी में मस्त थे। कुत्ता हमेशा जोर से भौंकता और बिल्ली चुपचाप पेड़ की शाखों पर बैठकर सब देखते रहती। एक दिन अचानक एक बाज ईगल ने बिल्ली के बच्चे पर झापटा। बिल्ली चिल्लाई, लेकिन कुत्ता तुरंत भाग कर आया और जोर जोर से भौंकने लगा। बाज डर कर उड़ गया। उस दिन से कुत्ते और बिल्ली के बीच एक हुकअप, प्यारी बॉन्डिंग हो गई। अब वो साथ साथ शिकार ढूंढते, खाना शेयर करते और रात को एक ही गुफा में सो जाते। जंगल के सब जानवर कहते थे, ये अलग अलग प्रजाति के होने के बाद भी कितने अच्छे दोस्त बन गए। फिर भी आपने इनको एक लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।